हेलो दोस्तों, एमजीएम टेक टिप्स पे स्वागत है। आज हम अनबॉक्स कर रहे हैं पोको M7 प्लस 5G। एक बजट बीस जो 5G स्पीड, मैसिव 7000 mAh बैटरी और स्मूथ 120 हर्ट्ज डिस्प्ले देता है, सिर्फ 14000 के अंदर। अगर आपको वैल्यू फॉर मनी फ़ोन चाहिए जो गेमिंग, स्ट्रीमिंग और डेली यूज़ के लिए ज़बरदस्त हो, तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन ज़रूर दबा दो ताकि आने वाले अनबॉक्सिंग मिस ना हो। चलो शुरू करते हैं। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं पोको M7 प्लस 5G। इसमें आता है सबसे पहले एक क्या है, बढ़िया सा कवर है। ये कवर कवर है ब्लैक कलर, काफ़ी बढ़िया है। हाँ, फ़ोन देखते हैं। वाह, काफ़ी प्रीमियम लुक दिया हुआ है। कलर बड़ा अच्छा है, हाथ में कंफर्टेबल है। थोड़ा सा बड़ा फ़ोन है, वीडियोज़ वगैरह करने के लिए अच्छा फ़ोन है। इसके प्रोसेसर इसमें दिया है स्नैपड्रैगन 6S Gen 3 विथ इंटेलिजेंट AI। इसका डिस्प्ले है 6.9 इंचेस अप टू 144 हर्ट्ज रेट, जो कि काफ़ी बढ़िया होने वाला है। प्रीमियम ग्रिड डिज़ाइन, एक नया लुक किया है जो बहुत यूनिक है। कलर बहुत बड़ा प्यारा है। बैटरी दिया हुआ है यहाँ पर मैसिव 7000 mAh और कैमरा दिया है 50 मेगापिक्सल डुअल AI कैमरा है। पावर्ड बाय Xiaomi HyperOS दिया हुआ है। ये हमने जो वेरिएंट मंगाया है ये 8GB 128GB का है। ठीक है, जिस कलर बहुत बड़ा प्यारा दिया है। तो चलिए फ़ोन को स्टार्ट करते हैं, जो मैं ऑलरेडी बूट किया हुआ हूँ। 6.9 इंचेस काफ़ी बढ़िया है। स्क्रॉलिंग भी बहुत अच्छी दिया हुआ है इसमें। कैमरा क्वालिटी चेक कर लेते हैं। ये देखिए, कैमरा क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दिया हुआ है।